क्लास 11 चैप्टर 4 एनिमल किंगडम से ये क्वेश्चन है। व्हाट इज प्रेजेंट बिटवीन इक्टोडर्म एंड एंडोडर्म इन डिप्लोब्लास्टिक एनिमल? ऑप्शंस है मिजेंट्रॉन, मिजेनकाइमा, मिजोर्कियम या मिजोग्लिया। एंड सेकंड क्वेश्चन है नोटोकॉर्ड इज डिराइव्ड फ्रॉम एम्ब्रायोनिक। ऑप्शंस हैं इक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म या इक्टोडर्म एंड मेसोडर्म। अपने आंसर्स नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिए। एनिमल किंगडम के बारे में डिटेल में जानने के लिए नीचे दिए गए मेरे चैनल को विजिट कीजिए।